तो ये जो कंप्लीट पीसी बिल्ड है 55,000 रुपीज का कंप्लीट बजट पीसी बिल्ड है। ऑनेस्टली इसमें हमने क्या क्या भी कंपोनेंट्स यूज किए? इसमें हमने यूज करा है 13 जनरेशन का 13500 प्रोसेसर विद इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड। इसमें हमें 14 कोर और 20 थ्रेड मिल रहे हैं जो कि 12700 के बराबर है। 24 MB के कैश मेमोरी मिल रहा है और बजट में है ये। इसके साथ हमने मदरबोर्ड यूज करा है 760 गेमिंग वाईफाई मदरबोर्ड 12900 में DDR5 बेस्ड। साथ में 8GB रैम यूज करा है इस बार हम लोग ने 5500 में। NVMe यूज करा है 500GB का WD Blue 2750 कॉस्ट कर रहा है। कॉर्सर का 650 वॉट ब्रॉन्ज पावर सप्लाई यूज करा है 5300 में। कैबिनेट इसमें हमने यूज करा है कूलर मास्टर का CMP 520 जो 5500 कॉस्ट कर रहा है। इन टोटल पूरे को देखें तो ये 55,000 में हमारा पूरा कंप्लीट हो रहा है। ओके, तो गाइस अगर कोई कंप्लीट बजट पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा तो आप आईएनएस कंप्यूटर शो को जरूर कांटेक्ट कर सकते हैं।